ने अपना नया बजट स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है और अपने सारे फ्लैगशिप फीचर्स के साथ। इस स्मार्टफोन में तुम्हें 6.5 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी। इस फोन में तुम्हें प्रोसेसर मिल जाएगा MediaTek Dimensity 6 GB की रैम मिल जाएगी, 128 GB की स्टोरेज मिल जाएगी। तुम्हें इसमें कैमरा भी बहुत अच्छे मिलते हैं, 50 मेगापिक्सल का दूसरा, 5 मेगापिक्सल का, फिर 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा, और इसके फ्रंट में तुम्हें एक 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। इसमें तुम्हें 6000 mAh की ह्यूज बैटरी मिल जाएगी। ये 5G फ़ोन है और सारे 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है। इसमें तुम्हें 4 साल तक OS अपडेट मिलेंगे और 5 साल तक सिक्योरिटी अपडेट्स मिलेंगे। और ये फ़ोन है Samsung Galaxy F15 5G और ये फ्लिपकार्ट पर सिर्फ 15,000 में अवेलेबल है।